सभी दोस्तों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। दोस्तों, यह सलाई का पेड़ है। इस तरह से सलाई के पेड़ होते हैं। दिखाने का प्रयास करता हूँ। यहाँ बहुत सारे सलाई का पेड़ है। यह जंगल है, पहाड़ पर बहुत सारे हैं। सलाई का पेड़ का भारतीय लोबान भी कहते हैं। अपने गोंद और छाल के लिए जाना जाता है। जोड़ों के दर्द, सूजन, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, खांसी और सांस फूलने जैसी समस्याओं में इसके गोंद का धुआं का उपयोग फायदेमंद है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और दर्द निवारक गुण होते हैं। इसका उपयोग धूप, अगरबत्ती और धार्मिक अनुष्ठानों के लिए खुशबू के लिए किया जाता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।